ये देखिए इन ऑर्गेनिक बैगन्स को जो मेरे टेरेस पर लगे हुए हैं, जो अब फाइनली हार्वेस्टिंग के लिए रेडी हैं। इनकी स्किन को तो देखिए कितनी परफेक्ट है। इन्हें तोड़ने में जो सेटिस्फेक्शन है वो बताई नहीं जा सकती। ये देखिए कितनी सुंदर है, वाह, और टेस्टी भी, परफेक्ट। और है इसको भी तोड़ लेते हैं।